टोयोटा विट्स के अंदर मिसिंग आई, तो इस दौरान हमने हर चीज गाड़ी की चेक कर ली, लेकिन मिसिंग खत्म नहीं हुई। जब हमने गाड़ी का इंजन खोला तो हम क्या देखते हैं, सबसे बड़ी गलती जो होती है ज्यादातर लोग कर देते हैं, गत्ते का गैसकेट सिक्के वाला डाल देते हैं। तो कोशिश किया करें सबसे पहले ये वाला गैसकेट ना डाला करें। जब ये गैसकेट आप डालते हैं, दो चीजें सबसे पहले इंजन के अंदर आ जाती हैं, वाइब्रेशन, और नंबर दो, गाड़ी का प्रेशर कमजोर हो जाता है इंजन का। जब पतली का गैसकेट होता है तो इस दौरान गाड़ी का प्रेशर डाउन नहीं होता, गाड़ी की पिक अच्छी रहती है। अक्सर ऑटो गाड़ियों के अंदर जब ये गैसकेट डाल दिया जाता है तो उनकी पिक बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती है। आगे मैं आपको बताता हूँ। ये नंबर 1 सिलेंडर है, ये नंबर 2, 3 और 4। इनमें से नंबर 1 सिलेंडर आप चेक कर सकते हैं कि ब्लैक है। इसका मतलब है कि ये सिलेंडर जो है ये ठीक काम नहीं कर रहा, इसके वॉल लीकेज है। नंबर 2 के वॉल रेड है, इसका मतलब है कि ये रेड है तो ये सही काम कर रहा है। इसी तरह नंबर 3 पे अगर चलते हैं तो नंबर 3 वाला आप चेक कर सकते हैं, वो भी रेड है, इसका मतलब है ये भी काम सही कर रहा है। और नंबर 4 वाला वो ब्लैक है। तो शुरू से अगर देखें, नंबर 1 और नंबर 4 वाला सिलेंडर जो है ये ब्लैक है, इसका मतलब है ये मिसिंग कर रहा है, इसके वॉल लीकेज है, जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी, वाइब्रेशन जो है वो कर रही थी और गाड़ी की माइलेज थी नहीं थी। इसी तरह नंबर 2 और 3 वाला सिलेंडर ठीक है, इसके प्लग भी रेड हैं, और नंबर 1 और 4 वाले के प्लग भी ब्लैक हैं। तो अगर आपकी गाड़ी के अंदर मसला आ रहा है तो आप इस तरह गाड़ी के इंजन को खुलवा के, वालों को ग्राइंड करवा के और पतरी का गैसकेट डालें, इंशाल्लाह आपकी गाड़ी के अंदर ये मसला सॉल्व हो जाएगा। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन। अल्लाह हाफिज़।